सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम रिवर्स, क्या हाल है? उम्मीद है आप ठीक होंगे, आपके बर्ड भी ठीक होंगे। इस जावा की प्रोग्रेस दिखा रहा हूँ। एक जोड़ा है, माशाल्लाह 4 अंडे दिए थे और एक ही बच्चा निकला है। बाकी अंडे खराब हो गए। ये देखो, इंशाल्लाह मैं आपको बाहर निकल के दिखा रहा हूँ। ये देखें ना आगे, ये देखें, माशाल्लाह जरूर कीजिएगा। आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ इंशाल्लाह बच्चों को। ये देखें ना आगे, माशाल्लाह। एक हफ्ते का बच्चा है, 7 दिन का, 7 दिन का बच्चा। जैसे जैसे वीडियो जैसे जैसे प्रोग्रेस आती जाएगी इंशाल्लाह दिखा देंगे। बजीद की भी प्रोग्रेस दिखाएंगे आपको, फिंच की भी दिखाएंगे इंशाल्लाह, अल्लाह चाहे तो। पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ये देखें ना, इंशाल्लाह अगली वीडियो में बजीज की अपलोड करूँगा। उसके भी बच्चे निकल गए साहब। ओके, अल्लाह हाफिज़।